तो गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप इन्फिनिक्स हॉट 50 आईफोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना इंक्रीज हो जाएगा। और ऐसे और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको अपने फ़ोन में कहाँ पर देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइज वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप अपने इन्फिनिक्स हॉट 50 आईफोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको काफ़ी ऑप्शन मिल जाएगा। सबसे पहले आपको एक ऑप्शन मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है, इससे भी आपका आवाज़ स्लो हो जाता है। तो अब आपको ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको एक सेटिंग का नाम सर्च करना है, मोनो ऑडियो लिख के आपको ओके कर देना है। उसके बाद आपको इस सेटिंग पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आने के बाद मोनो ऑडियो सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। यह आपके साउंड को इंक्रीज करने के लिए दिया होता है, तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करने के बाद आपका आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो अब आपको माई फ़ोन पर क्लिक करना है। यहाँ पर माई फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको नीचे आना है, यहाँ पर बिल नंबर का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस पर 7 बार क्लिक करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। अब आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर सिस्टम पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद नीचे आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाता है। अब आपको इसमें नीचे आना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊंगा। और दोस्तों यदि आप अपने इन्फिनिक्स हॉट 50 आईफोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड का वीडियो जरूर देख लीजिएगा, मैंने उस पर भी वीडियो बनाया हूँ। तो अब आपको यहाँ पर आने के बाद नीचे यहाँ पर डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का एक सेटिंग मिलता है। यह सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है। यह सेटिंग भी बंद होता है आपके फ़ोन में, तो इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका स्पीकर फटा हो चाहे साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो यही आपको कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। उसके बाद आपका इन्फिनिक्स हॉट 50 आईफोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। और अपने फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड का वीडियो जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं।